यारो कैसे आप सब। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, पता है किस चीज़ की? ये रहा आरपीएम का यूरो गेमिंग कीबोर्ड तो सीधा पकड़ नहीं जा रहा है मुझसे। तो आई होप आप सब ठीक होंगे और आज की अनबॉक्सिंग करने वाले और इसके स्पेसिफिकेशन और रिव्यू के बारे में आपको बताऊंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू को शुरू करते हैं। तो ये है यूरो गेमिंग कीबोर्ड जिसकी आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। ये कुछ इस तरह मैंने इसको ऑनलाइन ऑर्डर देके मंगाया था और ये रहा हमारा कीबोर्ड का बॉक्स। यहाँ पे ऊपर में ब्रांडिंग मिलती है यूरो गेम्स रैम्बो बैकलाइट गेमिंग कीबोर्ड। एक्चुअली ये बैकलाइट गेमिंग कीबोर्ड है जिसको बॉक्स में कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। इसमें थंब रेस्ट वगैरह और पाल्म रेस्ट वगैरह का भी फीचर हमें मिल जाता है। तो इसमें देखिए कुछ इस तरह की इसके फीचर्स को मेंशन किया गया है। विंडो की इनेबल डिजेबल फंक्शन, सेमी मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। ओ मैकेनिकल की भी हमें क्वालिटी मिलती है इसमें। हाई क्वालिटी बटन्स, 2 स्टेप स्टैंड और लेज़र की कैप्स है इसमें। बैकलाइट एलईडी ऑन ऑफ फंक्शन भी है। 104 कीज़ का सपोर्ट हमें मिलता है। की स्ट्रोक लाइफ 80 मिलियन टाइम्स का हमें प्रोवाइड होता है। तो अब चलते हैं इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है और इसकी क्वालिटी किस तरह की है। तो कुछ इस यहाँ से हमको बॉक्स को ओपन करना है। यूजुअली ये बॉक्स कुछ इस तरह से ओपन होता है और ये रहा हमारा कीबोर्ड जो कि काफ़ी अच्छे ढंग से पैक किया गया है। हाँ लग रहा है कि ये तो हमें इसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ एक पतला सा वारंटी कार्ड मिलता है। आई थिंक यहाँ ये वारंटी कार्ड ही है जो कि इसकी 1 साल की वारंटी है। आजकल हर चीज़ हमें वारंटी प्रोवाइड कर रही है। मैटलेक तो इसको साइड में रखते हैं, हम कौन पढ़ता है आजकल ये सब चीज़ें। तो देखिए इसकी जो पैकिंग काफ़ी हमें सही दी गई है, बबल्स वगैरह लगाए गए हैं इसमें। तो हम इसको ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर हमारा कीबोर्ड किस तरह का दिखता है। तो इसको हम साइड करते हैं और हम कीबोर्ड की बैक साइड देख लेते हैं। पहले वायर की क्वालिटी देख लेते हैं। वायर की क्वालिटी मुझे उतनी प्रीमियम नहीं लगी पर ठीक है, वायर चल जाएगा, अच्छा है, वायर चल सकता है। आपको संभाल के रखना पड़ेगा। और यहाँ पे कुछ चीज़ें मेंशन की गई हैं जैसे कि BIS नंबर वगैरह, यूरो गेमिंग KPR मैन्युफैक्चर वगैरह दिखा गया है। और यहाँ पे हमें स्टैंड जो मिलता है ये कुछ इस तरह का स्टैंड है। बहुत प्रीमियम तो नहीं लग रहा है पर हाँ ठीक है, स्टैंड मजबूती उतनी नहीं समझ में आ रही है मुझे स्टैंड की। और ये काफ़ी वज़न में काफ़ी ठीक फील हो रहा है। आई थिंक इसका वज़न होगा 250-300-400 ग्राम के आसपास अराउंड। और ये रहा हमारा कीबोर्ड। तो सबसे पहले मैं आपकी साउंड सुनवाता हूँ इसको। यार जो साउंड है ना ये फील दे रहा है हमें कि हाँ सेमी मैकेनिकल जो मेंशन किया गया ये लग रहा है कि हाँ ये एक सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड है। तो कुछ इस तरह से मैं यहाँ से थोड़ी गैप हमको देखने को मिलती है जो कि मैकेनिकल फील होता है। देखिए मैं आपको इसकी साउंड क्लिकी साउंड काफ़ी अच्छा सा देखने को मिल रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे 104 कीज़ दी गई हैं हमें। और ये बटन है, यहाँ मैं आपको बताता हूँ, ये यहाँ पे बटन एक लिखा है स्क्रीन लॉक। ये बटन है हमारी एलईडी ऑन ऑफ का। मैं आपको अपने पीसी लैपटॉप से कनेक्ट करके दिखाता हूँ। और ये चीज़ मेरे को बहुत काफ़ी प्रीमियम लगी। मैं आपको इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बताऊँ तो बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया नहीं है पर इस प्राइस रेंज के हिसाब से बढ़िया बिल्ड क्वालिटी है जो कि हमें फील देती है। और इसकी कीबोर्ड की जो क्लिकी साउंड है ना ये काफ़ी प्रीमियम मेरे को फील दे रहा है कि हाँ लग रहा है कि हम कोई कीबोर्ड को टच कर रहे हैं, कोई कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं। यूरो गेमिंग्स की यहाँ पे ब्रांडिंग मिल जाती है हमें, RPM यूरो गेम्स। तो चलते हैं इसको अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर सकते हैं और देखते हैं कि किस तरह की हमको फील आती है इसको कनेक्ट करने के बाद। तो यहाँ पे एक वायर लगी हुई, पहले हमें इस कनेक्ट करने के लिए इसको खोलना पड़ेगा। ये वायर क्या है, ये बस इसको बांधने के लिए लगाया गया है। इसको खोलते हैं तो इस तरह का वायर हमें मिलता है अराउंड 1 मीटर के आसपास। हम इसको कनेक्ट करके देखते हैं कि किस तरह की फील हमें आती है। नहीं है पर ठीक है, क्वालिटी हमें अच्छी ही फील हो रही है। इसको कनेक्ट करते हैं, यहाँ पर ऐसे लगाते हैं। अगर आपको मेरे लैपटॉप के बारे में कुछ जानना है तो इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ जाके देख सकते हो। इसकी पूरी स्पेसिफिकेशन वारंटी सारी चीज़ मैंने एक्सप्लेन की है। एसर का नाइट्रो 5 है ये, i5 11th जनरेशन। अब देखिए ये हमारी कीबोर्ड वर्क करने लगा प्रॉपरली। जैसे कि मैं आपको थोड़ा टाइप करके दिखाता हूँ। ये देखिए काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की फील आ रही है और काफ़ी अच्छे से टाइप हो पा रहा है। तो हम इसको कट करते हैं। जो काफ़ी सैम्पल रेट है वो काफ़ी सही है, मतलब जो स्पीड है क्योंकि साउंड काफ़ी अच्छे से हो रहा है। यहाँ पर लाइट जला के देखते हैं हम। तो यहाँ पे आप इस लैपटॉप की
लाइट वगैरह को बंद करके मैं इस कीबोर्ड की लाइट को ऑन करता हूँ और देखता हूँ कि कैसे हमें फीडबैक मिलता है देखने को। तो मैंने इसकी लाइट को ऑन कर दिया और देखिए आप कुछ इस तरह से RGB का फंक्शन हमें देखने को मिलता है और क्वालिटी जो है लाइट की ये कुछ इस तरह की फील आती है। एक्चुअली मेरे कैमरे की क्वालिटी इतनी प्रीमियम नहीं है इसलिए मैं आपको बहुत अच्छे से दिखा नहीं पा रहा हूँ, पर हाँ ये RGB वाला फील हमें देता है। बहुत ज़्यादा लाइट इसकी तेज़ नहीं है, पर ये है कि हमें अच्छे से अक्षरों को वर्ड को आसानी से देखने को मिल जाएगा। यूरो गेमिंग के लिए यहाँ पे स्पेशल लाइट लगा दी लगता है इन्होंने, और यहाँ पे खर्चा नहीं कर पाए है कि हमें की लाइट अच्छी दिख सके, पर ठीक है प्रीमियम की फील देता है हमें टाइपिंग स्क्रीन काफ़ी अच्छा मिलता है और बाकी सारी चीज़ें अच्छी हैं। हमें 1 ईयर की वारंटी भी मिल जाती है इस चीज़ में। तो मैं इस कीबोर्ड से पूरी तरह सेटिस्फाई हूँ। आपको ये 1000 रुपये के आसपास फ्लिपकार्ट वगैरह में देखने को मिल जाएगा, पर अगर आप इसको सेल में परचेज़ करेंगे तो आपको ये 600 से 700 रुपये के आसपास अच्छी क्वालिटी में मिल जाएगा। तो मेरा यही ओपिनियन है कि आप इसको परचेज़ कर सकते हो। 700 रुपये 600 रुपये तो मैं बता रहा हूँ, 600 रुपये में इम्पॉसिबल है मिलना, क्योंकि कभी कभी सेल में कम होता है, पर यूजुअली इसका प्राइस 700 से 800 रुपये के बीच में रहता है और वहाँ से आप इजीली इसको परचेज़ कर सकते हो। और क्वालिटी काफ़ी ठीक है, मतलब इस प्राइस रेंज में आपको अच्छा कीबोर्ड मिल जाएगा। आपको इस माउस की अनबॉक्सिंग की वीडियो भी मेरे चैनल पे मिल जाएगी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा, अनबॉक्सिंग पसंद आएगी। अगर पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चीज़ के अनबॉक्सिंग के साथ। और अगर आपने अब तक मेरे लैपटॉप की वीडियो की अनबॉक्सिंग नहीं देखी तो आप उसको देखिए ना, क्या कर रहे हैं आप, मेरे चैनल पर आप उसको देखिए, सारी जानकारी लीजिए। इधर नाइट्रो 5 मुझे किस प्राइस में पड़ा है, क्या वारंटी, क्या स्पेसिफिकेशन है, अगर एक लैपटॉप देना चाहते हैं तो क्या बेस्ट पड़ता है। तो गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।